हेलो फ्रेंड्स। तो आज हम कीबोर्ड अनबॉक्सिंग करेंगे। 3 कीबोर्ड अनबॉक्सिंग करेंगे। ये HP का कीबोर्ड और माउस है और ये अपना ज़ेब्रॉनिक का गेमिंग कीबोर्ड है। इसके साथ भी आपको माउस मिलेगा। और इसके बाद है अपना रेगुलर कंपनी का। तो मैंने तीनों चेक किए हैं। ये HP का अगर आप कोई ऑफिस में यूज़ करना चाहते हैं तो HP का कीजिए। अगर आप गेमिंग करते हैं तो ये ज़ेब्रॉनिक का भी बहुत अच्छा है और इसमें RGB लाइट होती है। और ये जो रेगुलर कंपनी का है यह भी बहुत बढ़िया है, एक नंबर। मेरे को एकदम अच्छा यही लगा है। ज़ेब्रॉनिक का भी अच्छा है, लेकिन इसमें क्या है, एक प्रॉब्लम है। जो बटन के ऊपर आपको वर्ड दिखते हैं उनमें लाइट नहीं होती, अंदर होती है। और ये जो रेगुलर कंपनी का है, अगर आप नाइट में कुछ काम करते हैं तो इसके अंदर बटन के अंदर लाइट लगती है। तो मैंने सारे कीबोर्ड टेस्ट कर लिए हैं, बहुत बढ़िया है। इसमें भी टाइपिंग अच्छी होती है, इसमें भी अच्छी होती है टाइपिंग, और इसमें भी अच्छी होती है। बात सिर्फ इतनी चेंज है कि आप किस लिए यूज़ कर रहे हैं। अगर आप ऑफिस के लिए चाहते हैं तो ये यूज़ करिए, अगर आप गेमिंग के लिए चाहते हैं तो ये यूज़ कीजिए। अगर आप नाइट में काम करते हैं और गेमिंग भी करते हैं, दोनों यूज़ करना चाहते हैं तो ये वाला रेगुलर कंपनी का बहुत ही बढ़िया है। अभी मैं फ़िलहाल आपको जो रेगुलर कंपनी का है वो कीबोर्ड में सारे वर्ड्स में आपको लाइट दिखेगा। और जो दूसरा वाला होता है कीबोर्ड जो ज़ेब्रॉनिक का है, उसमें आपको ये वाली लाइट नहीं दिखेगी। तो वो भी आपको बताता हूँ, 1 मिनट रुकिए। तो ये है हमारा ज़ेब्रॉनिक का कीबोर्ड। आप वर्ड को देखिए, जो वर्ड के नीचे आपको लाइट दिखेगी। और इसमें बटन भी चेंज करने वाला है, आप बटन मार के भी चेंज कर सकते हैं, लाइट ऑफ भी कर सकते हैं। लेकिन मेरे को नाइट में वीडियो एडिटिंग, फ़ोटो एडिटिंग करने का शौक़ है, तो मैंने ये वाला रेगुलर कंपनी का मंगाया है। आप इसमें देख सकते हैं कि बटन के अंदर भी लाइट आ रही है। जो वर्ड्स हैं आपको नाइट में दिखेंगे। मैं अभी लाइट बंद करता हूँ। और ज़ेब्रॉनिक कीबोर्ड में आपको सिर्फ RGB लाइट दिखेगी बटनों के नीचे से, और इसमें आपको कुछ वर्ड नहीं दिखेंगे। अगर आप रात में फ़ोटो, वीडियो और वीडियो एडिटिंग कर रहे हैं तो आपको एडिटिंग के टाइम कुछ भी दिखेगा नहीं, स्पेलिंग। तो अभी मैं बताता हूँ आपको रेगुलर कंपनी का, जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। टाइपिंग वगैरह दोनों में मस्त है। तो इसमें आपको पूरे वर्ड्स दिखेंगे, देख सकते हैं आप। बहुत ही अच्छा भी लगता है। और सब इसके साथ जो माउस भी है सेम है। अगर आप दोनों में देखेंगे, ज़ेब्रॉनिक और रेगुलर कंपनी में, तो दोनों में माउस बिल्कुल सेम है, सिर्फ कलर चेंज है, कलर अलग है। तो बहुत ही बढ़िया है, देख सकते हैं आप। इसमें भी RGB लाइट है, इसमें भी है, लेकिन इसमें आपको वर्ड्स नहीं दिखेंगे और इसमें वर्ड्स दिखेंगे। तो मैं यही आपको बताना चाहता था कि कीबोर्ड आपको आपके हिसाब से ले लो, कौन सा भी चाहिए। और आप स्पीकर भी लेना चाहते हैं तो ज़ेब्रॉनिक के स्पीकर, ये छोटे से हैं लेकिन बहुत बढ़िया है, 1 नंबर काम कर रहे हैं। और इनकी साउंड क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है। तो ठीक है, आपको जो मेरे वीडियो से अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और कंपनी का कीबोर्ड है वो आप ऑफिस के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो इसका आपको मैं प्राइस बताऊंगा। जो MRP आती है, तो इसकी MRP आती है 1399। और आप अगर ज़ेब्रॉनिक का यूज़ करना चाहते हैं माउस के साथ, जो माउस होता है उसके साथ अगर आप लेना चाहते हैं, तो इसका आपको MRP आएगा, क्लियर नहीं आ रहा कैमरा, 2399, मतलब 1400 के, मतलब 2400 के आसपास। अगर आप रेगुलर कंपनी का आप लेना चाहते हैं तो इसका MRP आपको है, इसका MRP आपको आएगा 3,500, 3499। तो मुझे तो ये बहुत अच्छा लगा। मैं आपको जो ऑफ़र में है अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट पे, तो आपको उसका मैं लिंक अपने बायो में दे दूँगा, ठीक है। तो उधर से आप लिंक से जाके इजीली बाय नाउ कर सकते हैं। ओके, बाय।